Okay, so hey everyone, this is Pomi Nata here and welcome back to my another video. Okay, so आज की वीडियो एक सिनेमैटिक वीडियो होने वाली है जो कि शूट की है 1 मिनट यस आई मीन इस डब्बे से नहीं, अभी पोको X3 जो जिससे अभी शूट हो रहा है उससे अभी पूरी सिनेमैटिक वीडियो शूट किया है. तो ओके, आप इंजॉय करो सिनेमैटिक वीडियो को. मैं आपको मिलता हूँ वीडियो के एंड में. आपको वीडियो अच्छी लगी हो. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल गाइस. एंड और एक बात, ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है. अगर स्पॉन्सर्ड होती तो मैं बहुत खुश होता. एनीवे, इस फ़ोन की कैमरा क्वालिटी सच में अमेजिंग है यार. अगर आपको ये फ़ोन लेना हो तो यू जस्ट गो फॉर इट डोंट. एंड दैट्स इट. This is Pomi Banata signing off. Bye. Peace.